बताने जा रही हूँ कफ, कोल्ड और जिसको साइनस की प्रॉब्लम रहती है, बहुत ही परेशान रहते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा और घर में ही होने वाला इलाज एक्यूप्रेशर पॉइंट्स दिखाने जा रही हूँ आज मैं। तो आइए देख, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, ताकि हमारे नेक्स्ट आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सको। आइए देखते हैं, कफ, कोल्ड और साइनस जो है वो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। कहीं घंटे, कहीं दिन उसकी वजह से खराब हो जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं। कफ, कोल्ड और साइनस इतना खतरनाक नहीं है, लेकिन ये हमें हैरान और परेशान करके रख देता है। सामान्य कफ और कोल्ड की वजह से हमें सिर दर्द रहता है, टॉन्सिल्स में स्वेलिंग आ जाती है, कहीं बार खांसी भी बहुत ही आने लगती है, फीवर हो जाता है और ब्रोंकाइटिस होने का भी बहुत ही भय रहता है। और कभी कभी तो क्या हो जाता है, ये बहुत ही कंटिन्यूअसली बहुत ज्यादा दिन चलने की वजह से हमें भयंकर न्यूमोनिया होने का भी बहुत ही डर रहता है। तो आइए देखते हैं एक्यूप्रेशर पॉइंट्स उसके लिए क्या है। जिसको कफ, कोल्ड और साइनस की प्रॉब्लम रहती है, हमारे पैरों के उंगलियों के एग्जिट ऊपर वाले टॉप्स जो है वो नाखून के अंदर की ओर, ये टॉप्स जो है येलो कलर का जो पार्ट दिख रहा है आपको, वो धीरे धीरे करके एक पॉइंट्स के ऊपर 3 मिनट तक आपको प्रेस करना है, ऐसे कर करके। ये पैरों में है और हाथों में, हमारा जो ये अंदर का पाम का जो पार्ट्स है उसके ऊपर उंगलियों में यहाँ पर ऐसे ऐसे करके आपको प्रेस करना है। धीरे धीरे करके, बहुत ज्यादा प्रेशर नहीं देना है, बहुत कम प्रेशर भी नहीं देना है, ऐसे करके आपको प्रेस करना है। एक पॉइंट्स के ऊपर आप 3 मिनट तक प्रेस कर सकते हो, ऐसे करके। रोजाना 15-20 मिनट कंटिन्यूअसली ये पॉइंट करते हो तो आपको बहुत ही ज्यादा फायदा दिखेगा। ये बहुत ही घर में ही और नेचुरल तरीका है, घर में ही हो जाने वाला तरीका है। आपको कहीं पर भी खर्चा करने की भी जरूरत नहीं है, डॉक्टर के पास जाने की भी जरूरत नहीं है। उसके साथ में क्या करना है, ब्लैक मरी पाउडर आता है, ब्लैक पेपर पाउडर 2 चुटकी भर लेना है, 2 चुटकी भर सॉल्ट, नमक लेना है, 1 गिलास पानी में उसको अच्छे से उबालना है और गुनगुना रहे तब आपको धीरे धीरे करके सिप सिप करके पीना है। साथ में पूरे दिन आपको जब पानी पी रहे हो तो बीच बीच में कभी कभी गुनगुना पानी, हल्का गुनगुना पानी भी पीना है। और हमें सूर्य प्राणायाम भी साथ में करना है। धूप में बैठो थोड़ा 15-20 मिनट, सुबह की धूप साइनस के लिए बहुत ही बढ़िया होती है, आपको बहुत ही ज्यादा फायदा भी मिलेगा। और हमें साथ में क्या करना है कि ये ध्यान रखना है कि फ्रीज में रखी हुई चीज ठंडी जो कफ और कोल्ड को बढ़ाती है वो हमें नहीं लेनी है, उससे परहेज रखना है। साइनस और कफ कोल्ड की वजह से क्या होता है, कभी कभी हमारा नाक बंद हो जाता है। कहीं हम सोने गए और बहुत ही थके हुए और सोने गए और हमारा नाक बंद हो जाता है, थोड़ी देर में हमारी नींद खराब हो जाती है। तो क्या करना है, हमारे नाक के दोनों साइड में ऐसे धीरे धीरे करके क्लॉकवाइज प्रेशर करना है, छोड़ना है, प्रेस करना है और छोड़ना है। 3 मिनट कंटिन्यूअसली ये वाला पॉइंट्स दबाना है और साथ में 3 मिनट ये वाला पॉइंट्स दबाना है। 3 मिनट आप पॉइंट दबा लेते हो तो आपका नाक तत्कालिक ही खुल जाएगा। तुरंत आपके नाक खुल जाने की वजह से आपको अच्छे से नींद आएगी, चैन से आप सो पाओगे। साथ में ये जो साइनस का पॉइंट है, अगर आपको ऐसा ऊपर से प्रेस करना नहीं आ रहा है तो आप ऐसे धीरे धीरे करके भी प्रेस कर सकते हैं। धीरे धीरे दबाना है और छोड़ना है, दबाना है और छोड़ना है, ऐसे कर करके भी आप प्रेस कर सकते हो। पैरों में भी खास जो यहाँ पर टॉप्स वाला पॉइंट है वो दबाना है ताकि वो आपको जल्दी रिलीफ मिले। अगर आप ये पूरा शेड्यूल कर लेते हो 15-20 दिन, हफ्ते तक, तो आपको बहुत ही रिलीफ मिल जाएगा। ये बहुत ही नेचुरल और बहुत ही घर बैठे होने वाला ही तरीका है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।